सो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपको अपने जो मोबाइल का जो आपका स्पीकर होता है दोस्तों, यहाँ जो आपका स्पीकर होता है मोबाइल का, जिससे आपको आवाज़ आती है दोस्तों, वो अगर आपका ख़राब हो जाता है, मतलब उसके अंदर दोस्तों वो कभी ना कभी दोस्तों वो टूट जाता है या फिर उसके अंदर कभी दोस्तों पानी चला जाता है, तो आप उसको यहाँ कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोग को दोस्तों वो बताऊँगा। काफ़ी सिंपल स्टेप है। सबसे पहले आपको यहाँ चले जाना है अपने गूगल के ऊपर। अब यहाँ दोस्तों आपको सर्च बार के ऊपर जाके यही आपको यहाँ सर्च करना है, साउंड क्लीनर। ये साउंड क्लीनर एक बार आपको यहाँ दोस्तों सर्च कर लेना है। अब यहाँ दोस्तों आपको फिक्स माई स्पीकर का यहाँ एक ऊपर ऊपर यहाँ दोस्तों आपको एक साइट दिखेगी फिक्स माई स्पीकर की, इसके ऊपर आपको यहाँ चले जाना है। ऐसा इंटरफेस पे दोस्तों आपके सामने कुछ बना आ जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ आपको एक ऑप्शन यहाँ दिखेगा दोस्तों पानी वाला, इसके ऊपर आपको यहाँ क्लिक कर देना है। अब यहाँ दोस्तों ये आपका जो फ़ोन होगा दोस्तों, ये एक ऐसी आवाज़ निकालेगा जिससे जो आप दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर या कुछ भी दोस्तों डर्ट होगा या फिर दोस्तों वाटर होगा, वो सब कुछ यहाँ चला जाएगा। तो यहाँ दोस्तों आपको उसको 1-2 मिनट तक आपको ये जो साउंड होती है बजा के रख देनी है दोस्तों, और अपनी जो वॉल्यूम है दोस्तों आपको यहाँ वो आपको मैक्स कर देनी है, जिससे आपका जो पूरा का पूरा ये इफेक्ट है वो पूरी तरीके से लगे। यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ वो दोस्तों कैसी यहाँ आवाज़ आएगी और आपको ये कैसे चला देनी है। तो दोस्तों यहाँ आपको ये कुछ ऐसी तरीके से आपको ये 10 मिनट तक या फिर 1-2 मिनट तक आपको ये चला के रखनी है, जिससे आपके फ़ोन का दोस्तों सब कुछ यहाँ क्लियर हो जाएगा। जो भी आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर भर रखा होगा दोस्तों वाटर या फिर कुछ भी डर्ट होगी। अब अगर दोस्तों इससे भी आपका जो एरर है वो फिक्स नहीं हो पाता और आपके स्पीकर के अंदर आवाज़ ढंग से नहीं आ पाती है, तो यहाँ आपको जाना है प्ले स्टोर के ऊपर सबसे पहले। अब जो आपका सेकंड स्टेप होगा, जाना है आपको सर्च बार पे। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ साउंड बूस्टर का यहाँ आपको टाइप कर देना है, साउंड बूस्टर नाम से। यहाँ दोस्तों आपको ये सारी की सारी जितनी भी एप्लीकेशन होगी आपको ये नहीं तो दोस्तों यूज़ करनी है। यहाँ दोस्तों आपको एक सिंपल सी एक एप्लीकेशन मिलेगी, वॉल्यूम बूस्टर गुड ईवी। तो यहाँ आपको इसके ऊपर चले जाना है। यहाँ आपको दोस्तों इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखी है, इसलिए यहाँ मेरे को ओपन का यहाँ साइन दिखा रहा है। अब यहाँ दोस्तों मैं इसको ओपन कर दूंगा, तो यहाँ दोस्तों मेरे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ दोस्तों आप इसको यहाँ सिंपली अपने यहाँ ऐप्स के ऑप्शन से भी यहाँ जाके इसको कर सकते हैं आप ओपन यहाँ से। अब दोस्तों जो भी मैं आपको यहाँ चीज़ बताऊँगा वो आपको बिल्कुल दोस्तों ध्यान से देखनी है। सबसे पहले आपकी यहाँ वॉल्यूम हो गया, आप इसको सबसे पहले आपको इसको कर देना है 20%। और यहाँ दोस्तों आपको सेटिंग के ऊपर एक बार चले जाना है। यहाँ आपको सेटिंग के ऊपर दोस्तों कुछ भी नहीं करना। यहाँ आपको सबसे पहले दोस्तों यहाँ बूस्ट के ऑप्शन पे यहाँ क्लिक कर देना है। बूस्ट यहाँ आपको दोस्तों सबसे पहले करना है अपना 10%। अब यहाँ दोस्तों आपको कोई भी यहाँ वॉल्यूम बजा देनी है, कोई भी आप यहाँ वॉल्यूम चला सकते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ दोस्तों आपको इस वॉल्यूम को सीधा कर देना है 40%। और यहाँ दोस्तों आपको बूस्ट को भी बढ़ा देना है सबसे पहले। ये बूस्ट को आप लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, सीधा 40% आप यहाँ कर सकते हैं अपने बूस्ट को। अब यहाँ दोस्तों आपको दोबारा से एक वॉल्यूम बजा के देखनी है, आप यहाँ कोई भी वॉल्यूम बजा सकते हैं, जिससे आपका स्पीकर जो है दोस्तों वो क्लियर हो जाएगा। अब अगर दोस्तों आपका तब भी जो एरर फिक्स नहीं होता है, तो आपको यहाँ सीधा इसको 60% यहाँ कर देना है, और आपको अपनी वॉल्यूम को भी यहाँ दोस्तों बढ़ा के 50% यहाँ कर देना है। फिर एक आपको वॉल्यूम बजानी है, अगर नहीं हुआ तो आपको यहाँ फिर से इसको बढ़ा देना है। और दोस्तों एट दी एंड यहाँ दोस्तों 80-90 के आसपास जाके दोस्तों फिक्स हो ही जाएगा आपका एरर। मैं तो आपको यहाँ दोस्तों 100% ये बात कह रहा हूँ कि आपका जो एरर है वो दोस्तों 50% आपका यहाँ 100% फिक्स हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो दोस्तों तो वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।